आज हम पहुंच गए इंदौर के एक ऐसे मार्केट में जहां पर सिर्फ 8 रुपए से स्टार्टिंग में हमें पैकेजिंग बॉक्सेस मिल गए। सो हाय एवरीवन, वेलकम टू डे 3 ऑफ द चिपकू मैग्नेट जर्नी, जहां पर हम अगले 60 दिन में देखने वाले हैं कि हम कंटेंट बनाकर मार्केटिंग करके कितना अर्न कर सकते हैं। तो हमने अभी तक टोटल इन्वेस्टमेंट कर दी है 55,000 की और सेल्स फिलहाल तो 0 है। बस अब एक आखिरी काम बचा था पैकेजिंग रॉ मटेरियल्स का, तो हमने बॉक्सेस लिए और एस्थेटिक पैकेजिंग के लिए ये पोटली बैग्स भी लिए, जिससे कि हम हमारी पैकेजिंग को प्रीमियम फील दे पाए। और इंदौर के इस मार्केट में हमें सब कुछ मिल गया, तो अब हम फुली रेडी हैं अपने प्यारे प्यारे मैग्नेट्स आप तक पहुंचाने के लिए। तो चलिए मिलते हैं कल के ब्लॉग में।